मोर नाचे तो बादल बरसते हैं, मोर नाचे तो बादल बरसते हैं, कौवा नाचे तो लोग तरसते हैं। फर्क बस इतना है भाई, एक पर ताली दूजे पर हंसी बरसते हैं, दूसरे पर हंसी बरसते हैं। कौवा बोला मैं भी करूंगा ठुमका, कौवा बोला मैं भी करूंगा ठुमका। लगा दो पंख मुझे दो चमका, लगा दो पंख मुझे भी चमका। यूं ही नाचा वो मंच के बीच, यूं ही नाचा वो मंच के बीच। गिर गए पंख सिर हुआ नीचे से नीच। तो साथियों, नकल करना अर्थात दूसरा जैसा बनना कभी भी हितकर नहीं होता है। और जो आज कविता की प्रस्तुति आपके सामने करना जा रहा हूं, इस कविता में हमें ये सोचने के लिए मजबूर करती है ये कविता कि हम दिखावे और आडंबर के होड़ में अपने असली स्वरूप को भूल बैठे हैं। इसीलिए इसका शीर्षक है आओ कौवे को मोर बनाएं। आओ कौवे को मोर बनाएं। कौवे को मोर बनाने की यह कल्पना जो है साथियों, वस्तुतः उन परिस्थितियों पर व्यंग है जहां हम दूसरों की नकल करने और झूठी शान दिखाने में लगे रहते हैं, अथवा दूसरों जैसा ही बनना या बनाना चाहते हैं। इस कविता में बड़े ही सरल और मार्मिक शब्दों में यह संदेश दिया गया है कि हर प्राणी, हर व्यक्ति अपनी मौलिकता में बहुत सुंदर है। प्रकृति की इस रचना में किसी को किसी और का प्रतिलिपि बनाने या बनने का प्रयास नहीं करना चाहिए। जो कौवा है वह कौवा ही रहे और जो मोर है वह मोर ही रहे। इस व्यंग भरी कविता जो है और जो यथार्थ से भरी हुई जो ये कविता है, इसका रसास्वादन हम करते हैं और सोचें क्या हम भी कभी असली रूप को भूलकर अपने बच्चों, अपने घर परिवार, समाज को केवल मोर बनने या बनाने की दौड़ में तो नहीं लगे हैं। आज असल में देखा गया है कि हम लोग तुलना करते हैं दूसरे के बच्चों से। साथियों, ये कविता यही सीख देती है कि प्रकृति की बनाई हुई हर चीज जो है वो बहुत सुंदर है। तो चलो कौवे को हम भी मोर बनाते हैं। कैसे बनाते हैं हम लोग समाज में, उसका यथार्थ चित्रण है ये। आओ कौवे को मोर बनाएं, आओ कौवे को मोर बनाएं। सुबह शाम रात दिन, सुबह शाम रात दिन अंधी झूठी होड़ में, अंधी झूठी होड़ में कुछ मोर पंख लाओ आप, कुछ मोर पंख लाओ आप। कुछ मोर पंख हम भी लाएं, कुछ मोर पंख हम भी लाएं। आओ कौवे को मोर बनाएं, कौवे को मोर बनाएं। कौवे में मोर के पंख चिपकाने हैं। कुछ पंख लगाऊं मैं और कुछ आप भी लगाओ, कुछ पंख लगाऊं मैं, कुछ आप भी लगाओ। दोनों दोनों हाथों से और कुछ औरों से लगवाओ, और कुछ औरों से लगवाओ। आओ कौवे को मोर बनाए, आओ कौवे को मोर बनाए। अब लगा दे पंख, अब क्या कर? ऐसा शोर मचाओ चहूं ओर, ऐसा शोर मचाओ चहूं ओर। कौवा या मोर भरम हो जाए, कौवा या मोर भरम हो जाए। रहे ध्यान पर जरूर इतना, रहे ध्यान पर जरूर इतना, पंख कौवा फैला ना पाए। आओ कौवे को मोर बनाए, आओ कौवे को मोर बनाए। छद्म बेश ना पहचाने जो, छद्म बेश जिसने पहचाना ही नहीं वो क्या कहेगा? यही कहेगा ना, मोर मोर जोर से चिल्लाए, मोर मोर जोर से चिल्लाए। झूठी शान में मन ही मन छद्म भेषी
अति इतरावे, अर्थात मोर को इतराना ही है। मनी मन भले ही उसको पता है, लेकिन वो इतरा रहा है। आओ कौवे को मोर बनाए, आओ कौवे को मोर बनाए। अब मोर भूल गया, जिसको मोर बनाया था कौवा, अर्थात वो भूल गया कि मैं वास्तव में क्या हूं। तो भूल स्वयं को जूं ही उसने उड़ने को पंख फैलाए, भूल स्वयं को जूं ही उसने उड़ने को पंख फैलाए, झर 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 गिरे पंख, झर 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 गिरे पंख, ढोल की पोल सब खुल जाए, ढोल की पोल सब खुल जाए। आओ कौवे को मोर बनाए, आओ कौवे को मोर बनाए। इसलिए साथियों, हकीकत तो सामने आती ही है। इसलिए प्रकृति की इस रचना में, प्रकृति की इस रचना में सब अपना अपना मोल समझें, प्रकृति की इस रचना में सब अपना अपना मोल समझें। दूजा जैसा बन सका न कोई, दूजा जैसा बन सका न कोई, चाहे कितना जोर लगाएं, चाहे कितना जोर लगाएं। आओ कौवे को मोर बनाएं, आओ कौवे को मोर बनाएं। नहीं नहीं, ऐसा नहीं करना है साथियों। कौवे को मोर नहीं बनाना है। कौवे को कौवा ही रहने दें और मोर को मोर ही रहने दें, क्योंकि कौवा अपने आप में अलग है, मोर अपने आप में अलग है। प्रकृति ने हर एक को बहुत ही सुंदर रचना रची है, इसलिए जिसका स्वभाव जो है उसको वही रहना चाहिए। तो साथियों, अगर आपको मेरी ये कविता अच्छी लगी हो, प्लीज एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। आपका लाइक, आपका सब्सक्राइब और आपका शेयर मुझे मोटिवेशन देता है, मेरी ऊर्जा बढ़ती है। तो साथियों, धन्यवाद आपका। आपका प्यार, आपका प्रेम ऐसे ही बरसता रहे और आपका इसी प्रकार से साथ मिलता रहे। फिर मिलते हैं अगली कविता के साथ बहुत जल्दी।